हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। और हम आपको बताना चाहेंगे ये UPSSC जूनियर स्टूडेंट की टाइपिंग चल रही है और इससे जुड़ी हर अपडेट पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं पहला वीडियो। 30 जून की टाइपिंग का फर्स्ट शिफ्ट का टेस्ट स्टार्ट हो चुका है, उससे संबंधित लाइव अपडेट हम यहाँ पे लेकर आए हैं और बड़ी संख्या में अभ्यर्थी यहाँ पे बाहर कर दिए गए हैं। वो क्यों किए गए हैं इसके बारे में हम यहाँ देखने वाले हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है, हमने पहले भी कहा था कि टाइम से पहुंचना है। जो लोग लेट हो रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ी गलती यही हो रही है उनकी कि उनको जो ज़्यादा लेट हो जा रहे हैं, अगर 1 मिनट भी लेट हो गए आप गेट बंद होने के बाद, तो आपको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा और यही इनके साथ हुआ है। और 2 स्टूडेंट की ID में कोई दिक्कत थी, नाम मिसमैच तो था ऐसा कुछ, तो उनको भी बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। तो ये गलतियां लोग कर रहे हैं, लगातार कर रहे हैं। तो उनको अगर नाम अगर मिसमैच है आपका, तो आप आयोग जाकर वहाँ से लिखवा लीजिए और आपको 100% एंट्री मिल जाएगी और कोई दिक्कत नहीं होती। आपको अगर एफिडेविट मांगा जाता है, एफिडेविट दे दीजिए और वहाँ आयोग से लिखाया जा सकता है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप आराम से लिखवा सकते हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस चैनल पे जूनियर असिस्टेंट से जुड़ी सभी अपडेट्स आते रहते हैं और आपका कोई क्वेरी या आपका क्वेश्चन रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। पढ़ते रहिए और टाइपिंग करते रहिए। धन्यवाद।